मुझे काफ़ी खुशी मिलती है इनकी सेवा करके और इनका ट्रीटमेंट करके। जब ये उड़ जाते हैं ठीक होके, सबसे बड़ी खुशी तब मिलती है कि हाँ भी हमने किसी को सही किया और आज वो आज़ाद है, हवा में है। Amid the hustle and bustle of Delhi's old city lies the Digambar Jain temple complex, housing an unusual hospital. Here, birds are treated and given free care, an example of the Jain community's devotion to the preservation of all life forms. Dr. Har Avtar Singh, fresh after his degree in veterinary science, has joined the hospital which was started almost a century ago. दिवाली के सीज़न में मोस्टली क्या होता था, पोल्यूशन से रिलेटेड, सांस से रिलेटेड जो बर्ड्स को दिक्कत होती थी या शॉक में आ जाते बर्ड्स को फायर क्रैकर के साउंड से, उसमें ओपीडी के इंक्रीज़ हो गई थी। सर्दी में ये जो होता है कि बर्ड्स मर जाते हैं, हाइपोथर्मिया की काफ़ी ज़्यादा सर्दी पड़ती थी तो धूप नहीं निकलती थी, तो इनको जो नेस्ट होता था ठंडी हवा की वजह से ये रह नहीं पाते थे। जैसे अब 15 अगस्त वगैरह आएगा तो इनका मांस कट जाएगा, कहीं से विंग कट गया या डोर में लिपट गए, चौराहों पे लोग इनको दाना घेरते हैं, वहाँ से भी अगर कोई बीमार बर्ड था, जैसे मोस्टली कैंकर सबसे ज़्यादा मोस्ट होता है, पॉक्स मोस्ट होती है, तो उस टाइप के बर्ड्स तो रूटीन में आते रहते हैं। Around 30 to 35 cases come to the hospital every day, like this young kite. Struck by hypothermia and looking for refuge, the bird was found by Varun Bhatia, who was out for his morning walk. Making sure to carry the raptor by placing his hands on either side and avoiding the sharp claws, they came to the bird hospital. काफ़ी कबूतर और कौवे मैंने घर के पास से और ऑफिस के आसपास से रेस्क्यू करे और यहाँ पर पहुँचाए। तो लेकिन ये वाला ईगल के साथ फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था, तो मुझे भी थोड़ा डर लग रहा था। अगर आप अपना बर्ड लेकर आ रहे हैं तो फिर आप यहाँ से लेकर वापस जा सकते हैं दवाई कराकर, लेकिन अगर आपको वाइल्ड से कोई बर्ड मिला है तो फिर वो यहाँ पर आप जमा भी करा सकते हैं, मतलब उसको ट्रीट करके उसके बाद उड़ने लायक होता है तो ये उसको उड़ा देते हैं। There is a new case every day, like this owl that had severe calcium deficiency and could not stand, or this heron that had injured its wing. The staff here are committed to caring for the birds, and extra care is taken when dealing with the ones that are paralyzed. ये नहीं देखते कि जो है पक्षी के ऊपर 10,000 रुपये खर्च हो रहे हैं या 15,000 रुपये खर्च हो रहे हैं। हमारा जो वो होता है कि पक्षी बचना चाहिए, चाहे कितनी भी एडवांस मेडिसिन है उसको देनी पड़े या कोई भी ऑपरेशन करना पड़े किसी भी तरह का, तो जो है वो हम जो है कोशिश यही करते हैं कि बच जाए। Established in 1929, the hospital continues to serve injured and sick birds. Something that is becoming increasingly relevant as traditional spaces get converted into concrete jungles. यहाँ पे नियर अबाउट 4,500 to 5,000 बर्ड्स हैं एक, और हम यहाँ पे किसी भी बर्ड्स को बंद करके रखते नहीं हैं, क्योंकि हमारे पास रोज़ के इतने बर्ड्स आते हैं, हमें भी फिर प्रॉब्लम होगी कि इनको है ना शेल्टर देने में, प्रोवाइड करने में। हर एक पे ना रोल लटका रखे, जो सा बर्ड सही होकर ऊपर बैठने लग जाता है, इससे हमें पता चल जाता है कि ये अब हेल्थी है, ये रिलीज़ होने के लायक है।